दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैंने फ़्लिपकार्ट से एक ऑनलाइन प्रोडक्ट मंगाया है जिसका नाम है बोया एम के माइक। तो इसकी मुझे बहुत ज़रूरत थी, तो आज मैंने इसको मंगाया है। तो फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने से पहले बता दूं, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो चलो फटाफट इसकी